तो कैसे हैं आप लोग। इस वीडियो में मैं आपको गेम की रिलीज डेट और इसमें जो न्यू चीज़ें ऐड हुई हैं उनके बारे में बताऊंगा। अभी मजा आएगा ना। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी कर देना। इंशाल्लाह 18 तारीख तक गेम आ जाएगी। इसी मंथ के 18 तारीख तक गेम आ जाएगी इंशाल्लाह। मारो हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। हम कोई मंदिर का घंटा है।